मैं दुनिया में शायर बदनाम हूँ, शायद मैं आम पर शायरी आम ना। मैं लिखता ना गाने, मैं पोल सर जाता और इनको पिन्ना हूँ लिबास। ये जिस बात के पैसे स्टार्ट बेच लिखने की जरूरत नहीं है ना वो। हाँ लिख ले, एक ले ले, एक ले। टॉयलेट पेपर लेके हैं? टॉयलेट पेपर निकाल सर, अपने आंसर्स के लिए मंगवा रहे हैं। एक सेकंड में यही सब पेपर दे दे रहा हूँ आप लोगों को। नीलाद्री सर ने बड़ी आशाओं से अपना नाम विनर की तरह लिखा उसने। अब ना मैं ये क्लिप प्लेस कर दूंगा मैच का तुम्हें। आई थिंक यू गाइस शुड वो क्वेश्चन पर नहीं लिखते थे आंसर पेपर है, ओम लिख के चालू करते थे, वैसा वाला लिख के चालू करो विनर। हाँ, ऑलराइट, हियर वी गो। वेलकम टू येट अनदर एपिसोड ऑफ नॉर्मीज रिएक्ट। दोन जबरदस्ती हंस रहा है, बट दिस इज नॉट गोना थ्रो मी ऑफ। ऑलराइट, वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ नॉर्मीज रिएक्ट। दिस इज शायन, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। टू कंटेस्टेंट्स टुडे, द टू नॉर्मीज हु विल बी रिएक्टिंग, ऑफ कोर्स नीलाद्री बोस, विनर, zoom in रोहन, वो एक बाद में शॉर्ट ले लेंगे उसका, विनर लिखा हुआ। ऑलराइट, द अदर वन ऑफ कोर्स रोहन करियप्पा। टुडे वी आर रिएक्टिंग टू, ज्यादा इंट्रो नहीं रखते, मैं बोल देते डायरेक्टली, टुडे वी आर रिएक्टिंग टू ऑडिशन क्लिप्स। अच्छा, किसी ने हमें इंटरनेट पर बोला था, काफी बार ऐसे आते हैं कि रोडीज इस पे रिएक्ट करो, उस पे रिएक्ट करो करके, तो हमने सोचा कि ऑडिशन क्लिप, भिन्न भिन्न जगह ऑडिशंस हो रहे हैं एंड वी विल पिक आउट इंटरेस्टिंग वंस फ्रॉम देम एंड आई एम गोइंग टू शो नीलाद्री एंड रोहन दोज क्लिप्स। एंड ऑल ऑफ दीज क्लिप्स हैव बीन सजेस्टेड बाय पीपल टू अस ऑन इंस्टाग्राम। बिकॉज इतने लोगों ने भेजा, मैं इंडिविजुअली आपको थैंक यू नहीं बोल सकता, बट थैंक यू सो मच फॉर योर सजेशन। सो ऑल द क्लिप्स हैव बीन बेस्ड ऑन योर सजेशंस। वी हैव गॉट 7 क्लिप्स टुडे। Each clip would be about 2-2.5 minute ka hoga. And all of these are pretty interesting one. Episode number mujhe nahi pata. What 22. I do... 22. What I do know is we have another hamper from Taste of Coorg. What do we have? I think that he was about to say that. Wahan pe rok ke... Khol ke main thodi acha. Haan, okay. Bol ke aise thodi shuru ho jaunga main. If we can zoom into Niladri's reaction. It's not... Bolte ke saath... You've never seen or heard of it ever. No, it's nipple. Oh my goodness. Raw rice. Never had it. All right, so we've got Coorg Nippat. Pretty beautiful. And the other one is going to be killer, I'm guessing. Yeah. Worst. You're worse than that guy. You're Alish Yadav. You're acting nahi kar raha tha. Usse bhi ghati acting nahi kar raha. Don't compare me. All right, so this is... Let me guess what it is. आपने गेस किया था ना, गेस करो। इट्स डेफिनेटली चॉकलेट। इट्स चॉकलेट, एम आई राइट? या। वो चॉकलेट क्या है? बट पीनट। आई एम लुकिंग थ्रू इट, इट्स पीनट चॉकलेट। यस यार, तेरा ही प्रोडक्ट। इंस्टेड ऑफ कैशू नट चॉकलेट्स, दे हैव गिवन अस अ न्यू वन टुडे। दिस इज पीनट चॉकलेट। ऑल ऑफ दिस नया लॉन्च हुआ। tasteofcoorg.com, दैट्स वेयर यू। ओह सॉरी, ये नीलाद्री का काम है। या नीलाद्री, tasteofcoorg.com, www.tasteofcoorg.com, that's where you buy some awesome stuff like peanut chocolates and Corgi nippets. Shut your fucking mouth. Niladri sir, main ghum ho gaya. Is camera mein aapko dekh rahe hain. Wo screen hai camera ka. Niladri wapas karne do na yaar, tum log yaar. Alright, so 7 videos, let's straight away get into this. Video ko zyada lamba nahi karenge. The first video, acha main pehle hi bol de raha hu, so advantage Rohan this time, okay. Because Rohan spends 75% of his day on cringe videos on internet. So most of these videos he would have watched. So agar 7 questions ke baad things are tied, then you win, Niladri. Let's start with video number 1. Hi, what's your name? Sean Armenta. Okay, how old are you, Sean? I turned 50. Okay, and how much work have you put into preparing for this? 1 year and 6 months in a studio from 6 to 10 p.m. every night, dancing with the choreographer, vocal training for 7 days a week, so I can be prepared for this. Okay, and what song are you going to do? My own song called Candy Girl. Yeah.
I'm going to be, because you put a lot of effort into this, mm-hmm. but you're like a mouse trying to be an elephant. Why, you know? Is a 50-year-old's doing it? And, it's got nothing to do with your age, or maybe it has, but yeah, it's it just, it's just, it's just wrong. No, you know, I worked way too friggin' hard for this, and I'm not a bad singer. I know I'm not, because I've been writing these songs for too long and too many people copying me. A lot of people work really, really hard for their dreams, but it's not meant for everybody. That's why you use auto-tune and I don't. Actually. Oh, hold it. I want to know who let you on stage. I feel uncomfortable with you even staring at me. You know, I don't need this either. I don't need amateur hour. Yeah, see you later. Yeah, you see, you're a better writer than me. Baby, can't you see? Is this serious? Mm. Is she serious? All right, so this is a very popular clip on internet. Rohan ne to dekha hi hoga. Nahi dekha maine. Wo a lot of people work hard on the dreams just wo that. Wo sirf Demi Lovato, Demi Lovato hai na wo? सिर्फ डेमी लोवाटो है ना वो ब्रिटनी स्पीयर्स अच्छा आई डोंट नो दिस इज अ गाय ऑफ कोर्स दैट हैपेंड इन एक्स फैक्टर दोस हाउ व्हाट डू यू थिंक ऑफ द दिस थिंग ही इज अमेरिकाज आंसर टू थाराबाई जो नो नो एक्चुअली व्हाट्स दैट इतना भी एक्स फैक्टर में ऐसे लोग जितना कॉन्फिडेंट भी है इतना गंदा करने का हां एक्स फैक्टर में बहुत सारे आई वॉच्ड वन क्लिप वेयर समबडी सेंड मी दिस क्लिप 44 minutes clip of just participants fighting with the judges. No, but Shan, to be very honest with this video, okay, he was obviously not on par with some great singers and all that. And he definitely, before coming to the stage, he didn't exercise the space between his 2 years. But at least he made an effort to do whatever he did. बेसुरा तो था थोड़ा सा ओके ऑब्वियसली ऑफ स्केल तो था थोड़ा सा गिव हिम यू नो सम बेनिफिट ऑफ डाउट ऑलराइट बट टू टेल द पार्टिसिपेंट आई एम नॉट इवन कंफर्टेबल सीइंग यू ऑन स्टेज दैट इज Yeah, but why was that? Why was that told? That like you before guys. That, he says, "I know I'm a good singer. I don't need this from you guys and all of that." Then he says, "You use auto-tune and all of that." So right after that, Britney Spears went on the attack. Cutting him some flag, that is okay. But वो तब चलता अगर मेरे मेरे घर की karaoke में आके गा रहा होता ना? He has chosen this stage. क्या कौन सा फीमेक्स है नो दिस इज एक्स फैक्टर बट हु डिसाइड्स लाइक ब्यूटी लाइज इन द आईज ऑफ द बिहोल्डर आल्सो ये ऐसी बात नहीं है इट डज तो आप अगर इसको ब्यूटी मान रहे हो तो मैं कह रहा हूं व्हाट इनसाइड यू बाय द वे हां एनकरेज तो करो यार क्या वो उसके किंडरगार्टन टीचर्स है क्या एनकरेज करने को एनकरेज करो पिछले हफ्ते जब आप इंस्टाग्राम वीडियो कॉमेडियंस उनका देख रहे थे उनको तो एनकरेज नहीं किया आपने जो हाँ बोल रहा था छाती पीट पीट के जो बंदा कर रहा था आपने बोला वो रीस्टार्ट कर रहा है अपना हार्ट को आपने बोला यू बोला यू टोल्ड अबाउट रैम्पेजिंग एलिफेंट ओके व्हाट इज द क्वेश्चन द क्वेश्चन ओके देयर आर टू क्वेश्चंस हियर सो द क्वेश्चन इज वो जो डायलॉग बोला गया कि दैट्स व्हाई यू यूज ऑटोट्यून एंड आई डोंट टू वन पर्टिकुलर फीमेल सिंगर एक उनका नाम चाहिए सेकंड इज हाउ लॉन्ग आई ऑलरेडी सेड बिटनी स्पीयर्स द अदर सिंगर आई मीन कम ऑन ठीक है बता रो फकिंग दिस गोस टू मी आई ऑलरेडी सेड बिटनी स्पीयर्स अच्छा आप हम लिख के बता देंगे आंसर सेकंड दिस गाय टोल्ड आई ट्रेन्ड मायसेल्फ फॉर दिस ड्यूरेशन इन इयर्स एंड मंथ्स हाउ मेनी इयर्स एंड हाउ मेनी मंथ्स डिड ही से दैट मैंने आंसर लिख दिया नीलाजी आप गलत ही करोगे 100% बट गो फॉर लेट्स स्टार्ट विद नहीं लीलाजी का इट्स गुड आई एम कीपिंग इट फॉर लेटर लेट्स स्टार्ट विद यू हु इज द लेडी डेमी लोवाटो ऑलराइट और 1 ईयर 6 मंथ्स ऑलराइट 5 इयर्स आशा भोसले आई डोंट नो द आंसर आई गॉट टू राइट समथिंग दैट्स व्हाट आई हैव डन व्हेन आई वाज इन स्कूल इंग्लिश म्यूजिक इज योर फोर्टे आई नीडेड टू राइट This is not the way to do it. No, you guys have been sledging me from afternoon. Okay. So, bhaad mein jao tum log. This question, mere ko laga acha isme to Niladri
ये तो बता देगा, पहला तो बता देगा लेजेंड्री, सेकंड वाला लेजेंड्री तो शायद नहीं बता। मैंने ऑलरेडी बोल दिया ब्रिटनी स्पीयर्स रेड कलर ड्रेस में था, थी। हाँ, सो दैट वाज एन इनकरेक्ट आंसर बाय द वे। इसलिए जब मैंने डेविड वाटर नहीं वो ब्रिटनी स्पीयर्स है ओके बोल के शांत रहा, क्योंकि मैंने आपके एक्सप्रेशन में देखा कि शायद वो सवाल हो सकता है। क्या क्या आंसर क्या है? डेविड वाटर एंड हाउ मेनी इयर्स? 1 ईयर 1 ईयर 6 मंथ्स। तो मेरे 2 पॉइंट हो गए हैं। एक पॉइंट ही विल डिसाइड। यू वांट नो, मैंने पहले पूछ लिया। 2 क्या चुतिया पाएगा? तो दो सवाल पूछा ना मैंने आपसे। एक क्वेश्चन का दो सवाल मींस 1 पॉइंट। ये कब रूल बना? होस्ट कौन है? मैं हूं कि आप हो? गिलादरी सर, ठीक है, एक आप माइनस 3 पॉइंट दे रहे थे आंसर ना देने के लिए, आपसे तो बेहतर पॉलिसी है ये। फकर्स कम एनिमे नेक्स्ट टाइम। अरे जबरदस्ती दो सवाल पूछा, 2 पॉइंट दे रहे हैं, ठीक है, उनका माइनस कर। फकिंग गो फॉर 2। मैं आपसे मिलना चाहता था यार देवर्षि देव। ये रोहन देखा है ना, मुझे लगता है कि आप काफी स्पेशल इंसान हो। स्पेशल ये तो रोहन ले जाएगा पॉइंट। स्टैग प्रेजेंटेशन क्या होता है यार? स्टेज है, स्टेज है गिलादरी, पुट डाउन योर पेन। स्टेज प्रेजेंटेशन क्या होता है? तुम ये समझो के शायद मैं पागल हूँ। सोचा नहीं तो सोचो अभी। ये तो मेरे को बाय हार्ट याद है। What are you most likely to get arrested for? Me, Devarshi is most likely to get arrested for giving stage presentation on various topics like singing. लिखा हुआ उसने यहाँ पे। Singing, positive mental attitude, laughter session and mimicry. Actually, that is what was the negative. यार तो mimicry करके दिखाओ मेरे को, क्या mimicry करता है तू? अमिताभ बच्चन, you wanna see? अरे ना, मेरा अच्छा लगा ना? Come in. That is अमिताभ बच्चन. Hey Vishnu. कितनी बार तेरे को बोला? एक मिनट यार बहन चो, ये तो नहीं हो सकता। ये बच्चन साहब तो मैं इतना बड़ा फैन हूं। व्हाट आई कट आउट वाज ही सेज मैं वहां से आऊं, सो इस ना जो मैंने कीजिए, सो ही गोज अप देन ही कम्स इन लाइक अमिताभ बच्चन एंड ही सिट्स एंड देन ही सेज योर चोर देना अभी उससे और गू करेगा उसका। देखो हाथ देखो ऐसे कर रखा उसने बच्चों के सामने, तेरी गंदी जबान बंद कर रख। ये बात तेरे बेजा में क्यों नहीं घुसते? वो सामने से बोलता है, तेरे को क्या लगता है जवाब संत है? अभी इसी वक्त इस घर से निकल, चल निकल। सिक्योरिटी, यू आर राइट, तू अरेस्ट होगा पता है, पुलिस पकड़ के ले जाएगी और काल कोठरी में बंद कर देगी तेरे को। बिल्कुल सही समझे आपने। और तेरा बेल जो देने आएगा ना उसको भी बंद कर देगी साइड में। आपके दोस्त आपको बोलते हैं आप तोड़ो? हाँ मेरे दोस्त तो लाइक दे आर ऑल क्रेजी फॉर मी, यू नो। मैं अगर आपको फ्रेंकली बताऊँ तो आई एम दैट टाइप ऑफ पर्सन कि अगर रास्ते में अगर किसी आदमी से मैं पेन मांगूंगा तो आदमी भी अगर 2 साल के बाद मिलूंगा तो मेरे को याद रखेगा कि हाँ इसने मेरे से पेन मांगा। What can he write? Don't have to write fucking descriptive answers. एक दो word लिख लो ताकि पता चल जाए एक दूसरे को देख के आप लोग change नहीं कर रहे हो अपना जवाब। तू बोला ये word to word याद है तुझे? हाँ लेकिन एकदम से जब बंद हुआ मेरे को मैं भूल गया, लेकिन मेरे हिसाब से ये सही याद है, मेरे को word to word याद है इसका। ये भी याद है, ये नेजी का वो freestyle छोड़ के second favorite यही video है।
क्या लिखा है? Okay. तू बताओ, तू जाना पहले क्योंकि ये इससे अभी एक दोस्त मिला था कुछ टाइम पहले, तो बोलता अरे तूने देवर्षित ने मुझे पहचाना, कहता नहीं पहचाना है, कहता अरे हम टीटी खेलते थे शायद साथ में, तो बोला अच्छा ऐसा है क्या, तो तू टीटी खेलता है? अच्छा खेलता है, हाँ आई प्ले लॉन टेनिस। द पॉइंट इज जजेस ने इनको बोला मुझे अब पे भरोसा नहीं है, ये बोला कि हाँ मैं सुन चुका हूँ ये बात, उसके बाद बोलेगा मैं क्यों, ये क्यों बोल रहा है सर? अच्छा अच्छा, क्योंकि इतनी सारी अच्छाइयां एक बंदे में कैसे हो सकती है, अगर आप मेरे को कोई ऐसे बोलते मैं भी यकीन नहीं मानता, इतनी बंदा सोचते कि इतनी सारी अच्छाइयां एक बंदे में कैसे हो सकती है। आपका आंसर? I've written down three keywords like how you told me and they are cool, happening and trending. 2-0, Rohan leads. 3-0. Fuck you. Sahi hai na? Fuck off. Sir, dekh lo na 2.1. It's difficult for someone to accept ki itni sari call rahega, mai kaise ho sakti hai? Woh jhoot bol raha hai. It's not a way. It's not a for. Iske baad aata hai wo TT wala kya? Yeah, so I think I get this point because I said trending. It's that is speculative. I said trending. That what trends is that I get this, right? No. That's a clear cut no. This is just a conspiracy. Did he say the word trending? Did he say the word trending? He spoke in Hindi. What does trending mean? Something that's happening and something that people are picking up and people are talking about. How is that related to this fucking? Ubharta. Agar usne bola tha main ubharta hua sitara hu, trending star. Oh. This guy says, I asked you. The answer itni sari words was he says ki itni sari quality ek insan mein kaise ho sakti hai? Which is why people don't believe me. Where the fuck is this line related to trending? 3-0 ho gaya. Shivali has the mishti dohi in order. Need some sweet in my life with the bitterness around me. Are you kuch bhi bol rahe ho? Trending. I told missile. This is my one. How? This guy is a missile. So, ye bande ka background hai jo mujhe video dekh ke baad mein pata chala. Background hai ye banda. Ye bhi dekha hoga tune pakka. Haan, lekin mujhe ye bahut pehle dekha hoga. Ek friend to hai yahan pe mera. Haan. So, bande ka background hai. I think ye banda gaya tha audition dene. जजेस ने शायद पहले ही पकड़ लिया था इसके साथ जो भी ये करने वाला, जो भी वीडियो में दिखाने वाले हैं, वीडियो का लार्ज पोर्शन मैंने काट दिया है, वो मैं बाद में बताऊंगा। सो व्हाट आर वी वाचिंग? दिस इज ऑडिशन। आई थिंक ही प्लेज दिस गाय कम्स टू द ऑडिशन क्लेमिंग ही इज ब्लाइंड। योगा कब से शुरू किया है? योगा मेरे को काफी टाइम हो गया, मैं प्रैक्टिस करता था योगा तो काफी टाइम से। तो अभी आप कहाँ पे सिखाते हैं योगा? अभी मैं सिखाता हूँ, क्या कहते हैं, एक डांस स्टेप्स करके स्टूडियो है, दैट्स इन मसूरी गार्डन। वो बिल्डिंग कैसा है? वो बिल्डिंग कैसा है वहाँ पे? बिल्डिंग नहीं, बेसमेंट में जाता हूँ मैं। बेसमेंट में? अच्छा। बेसमेंट में जाने के लिए कितने स्टेप्स होते हैं? बेसमेंट में जाने के लिए 8 स्टेप है बिल्कुल एग्जैक्ट, जिसमें एक बड़ा स्टेप है और 7 छोटे हैं। 8 स्टेप है? हाँ जी। कभी तुम झूठ बोल रहे हो? मैं झूठ बोल रहा हूँ? आपने स्टूडियो देखा है नहीं, आप कैसे बोल सकते? अगर बेसमेंट जाने के लिए 7 स्टेप्स चाहिए, हाँ, स्टेप्स का एवरेज हाइट होता है 7 मतलब बेसमेंट का हाइट जहाँ पर आप ये योगा सिखाते हैं वो 4 फुट का बेसमेंट है। बिल्कुल। Two things. One is the injury to your head is not severe enough to cause blindness. Okay. The second is, I don't think you go to a semi-basement level. Semi-basement level? I didn't get it. Kabir, main architect hu. Aap architect bhi hain. Isiliye main janta hu. Ek floor ko clear karne ke liye minimum ki zarurat hoti hai. आपने कभी देखा है या आपको कभी महसूस हुआ है कि एवरेज फ्लाइट ऑफ स्टेप्स में कितने स्टेप्स होते हैं? एक फ्लोर से 12 एक एवरेज फ्लाइट ऑफ स्टेप्स। ऑफ। कम ऑन निखिल। ओह गुड ऑन यू ब्रदर। व्हाट हैपेंड? अरे काउंट कर लेता हूँ, गुस्सा क्यों हो रहा है? फैंटास्टिक। आई नो द क्वेश्चन। I don't know the question, but fantastic. Black क्यों हुआ? आपको क्यों लगा बीच में black क्यों हुआ? Don't tell me the answer. आपको क्यों लगा बीच में मैंने black क्यों किया video? No idea, bro.
The reason is Nikhil told the average, the exact number of steps or the average number of steps between two floors. Nikhil told the number. Then this guy says 12, which Nikhil said is absolutely wrong. Wrong. आपको बताना है दो फ्लोर्स में कितने फ्लाइट ऑफ स्टेयर्स होते हैं? अच्छा, बता नहीं लादरी सर आप. 7. हेलो, इतना भी हंसने की कोई जरूरत नहीं, ठीक है? गलती हो गई. एक सेकंड, आपने वीडियो नहीं देखा? मैंने वीडियो देखा यार. आई मेड 7 स्टेप्स नो इन माय हाउस इन द हिल स्टेशन वी वेंट. सो लादरी सर, फ्लोर टू फ्लोर की बात हो रही है. एक स्टेप दो फ्लोर के बीच में 7 स्टेयर्स कैसे हो सकता है? व्हिच इज व्हाट निखिल जस्ट प्रूव्ड दैट इफ देयर आर 7 स्टेप्स, 4 फीट का बेसमेंट, 4 फीट का बेसमेंट होगा. निखिल ओके, मैं बता रहा हूं. हां हां, तीन ओके, तीन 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 आंसर है. सही बात है. अब मैं तीन तीन क्या कर रहे हो? एक सेकंड, आप पानी वाली मुंह पे देख के आओ. You said, तो एक फ्लोर और दूसरे फ्लोर पे तीन स्टेप्स होगा? ये कंफ्यूज कर रहा है मेरे को. तुम हटो यहाँ से, तुम वहां पे भी जाके बैठ जाओ, वहां पे रिएक्ट करो. या तू एक फ्लोर टू द नेक्स्ट फ्लोर. बहुत आगे है, मैं एक और मौका देता हूँ निलाद्री को. एक और मौका देता हूँ मैं आपको. एक फ्लोर से सेकंड फ्लोर से थर्ड फ्लोर जा रहा है. जीरो से जीतना था यार. सेकंड फ्लोर से थर्ड फ्लोर जा रहे हैं. ठीक है, ये बंदा बोला कि बेसमेंट पे जब जाता हूँ सिखाने 7 स्टेप्स होते हैं. निखिल चिनप्पा सेड 7 स्टेप्स होते हैं, मतलब आपका बेसमेंट होगा 4 फुट का, विच मींस योर फकिंग लाइन. 4 फुट का कोई बेसमेंट नहीं होता ना, होता नहीं है ना. ओके, आपने जवाब दिया सेकंड फ्लोर से थर्ड फ्लोर, दो फ्लोर के बीच में कितना स्टेप्स होगा? आपने बोला 3, फिर बोला आपने 7. पहले बोला 7, दूसरा 3. हां, सेकंड वो स्टूपिडिटी थोड़ा बढ़ जाता है अगर आप इस ऑर्डर में बताओ. सॉरी सॉरी, हां, 3 इज नॉट द आंसर, 7 इज नॉट द आंसर, 12 इज आल्सो नॉट द आंसर, बिकॉज़ 12 जब बोला वो चश्मा फेंक दिया, बोला यू आर द बेसमेंट डजंट एग्जिस्ट. 4 फीट का बेसमेंट कैसे एग्जिस्ट होगा? आई थिंक आप खत्म कर. अरे भाई, मैं आपको बोल रहा हूं, मैं आपको बोल रहा हूं, दो एक सेकंड. 7 आंसर नहीं है, 3 आंसर नहीं है, 12 आंसर नहीं है, बोल दो. और 5 यार तुम प्रश्न पूछ रहे हो. दिस इज अस रिएक्टिंग टू निलाद्री बोल रहा. इस बार का एपिसोड मैं बताऊं आंसर? हां, 16. इनकरेक्ट आंसर. ये बंदा वाज faking that he's blind, he's visually impaired and then later on is audition mein kya hua after this, he told Nikhil you are lying, that you are an architect. Nikhil grabbed his hand, took him to a staircase and made him count. I think the staircase mein 19 stairs the, theek hai, and he took him to the top, says 19 stairs. Then he says I think you can find your way down from here, and then he fucked off again. Then this guy comes in back again. Then still claims कि मैं blind हूँ. नहीं, आपको क्या पता, आपको नहीं पता. I think eye doctor को बुला लेते हैं. Eye doctor को बुलाया. Eye doctor को बोला देखो इसको. They put a, he said torch और चाय के, बोलता है eye doctor, बोलता है fake कर रहा है, कुछ blind नहीं है, pupils are reacting to light, सब ठीक है. फिर रघु बोलता है we have good news for you, your vision is back. हाँ, रघु ये बोलता है I have good news for you my friend, you're not making it and you're not blind. Bolta hai you are nobody to judge. Still Nick Dragoof gets furious. That's why we fucking called the doctor for you. And then he hands over the doctor's card to him. Take this. And when he's handing the card, no, door se aa raha hai. He puts his hand out. Okay, bolta, oh, you're putting your hand out now. Oh. So all of that happened. Couple of days later, video 3.1. आप अंधे थे, बहरे भी हो गए क्या? अभी मैंने आपको पकड़ लिया, पकड़ चपाती अगर मैं एक्सेप्ट करता. जब तू आया था ना कल परसों फर्स्ट डे में, तभी पता था तू नहीं है. तू क्यों तेरे में, मैं बताऊं तेरे को क्यों सेलेक्ट किया था डे टू के लिए? क्योंकि तू है. मैंने कितने लोगों को क्या बना दिया? अपने आप को ओवर स्मार्ट समझता तू. तूने एक अंधे की एक्टिंग करी. तेरे को पता है जो लोग, जिन लोगों को मैं सचमुच ये प्रॉब्लम है, उनको उनका मजाक उड़ा रहा है तू. आई डोंट गिव अ फक अबाउट योर रीजन. गेट द फक आउट. निकाल इसे. ये बंदा मेरे को इस ऑडिटोरियम में नहीं दिखना चाहिए. अपना जॉब बहुत अच्छे से निभाया और क्या कहते हैं, मैं एक्टिंग करी और मेरी शायद एक्टिंग से मैंने बर्दाश्त. इसके बाद मैं कॉमेडी करना शुरू किया और वो सुनील ग्रोवर बन गया. यू सी द
They forgot one word before the artist. It's called con. Con artist. That's what his fucking name is. Imagine the balls you have that one day you become Zaleel with blindness and next day you fucking again come back. ऐसे इंटरनेट पर नहीं नहीं होता है कि सपोज आई पुट आउट अ वीडियो इट्स इंसान को किसी को लगा इंटरनेट पर के चूतिया है दे कम ऑन इनबॉक्स दे कम ऑन माय कमेंट सेक्शन लेट मी नो कि चूतिया है ठीक है तू चूतिया है करके रोडीज वाज द अर्लीस्ट वर्जन ऑफ दैट व्हेन चूतियास कम फॉर ऑडिशंस दे फकिंग मेक श्योर दैट दे सिलेक्ट हिम टू द टीवी लेवल बिकॉज़ बहुत सारे लेयर्स ऑफ ऑडिशन होता है टीवी पर तो वहां पर दे मेक श्योर दैट टीवी के सामने ले जाके लोगों को बोला जाए कि आप चूतिया है I'm just saying that abhi yahan se dekh raha hu to there are heavy chances something got edited out. Please ask no one. No fuck you, bro. Every chances. Yeah, yeah, everything you can't edit. Joke me. Listen, I want you to subscribe, but when you subscribe, also put a comment saying Rohan, do not edit what Niladri is saying. Okay, but first for that, no, you gotta anything. Subscribe. Let's be honest. Yeah. If we don't want to get sued, and I don't want to be in the lockup. Some things have to be edited out. What Niladri says. Okay, okay. Number fourth video again, a super duper popular video. 120% no one has watched this. Daddy. दो तीन जो क्लिप्स देखा ओ माय गॉड दे आर बेटर टू देयर्स इज इन टर्म्स ऑफ व्हाट दिस गाय लॉट ऑफ फन इन टर्म्स ऑफ आई डोंट नो इन दिस जस्ट दिस गाय ही पॉप्स अ माउंटेन ड्यू सो गुड इज सो गुड चेक दिस तो आपको तजुर्बा है आप समझते हो मैं क्या कर सकता हूं आपको जेयर तो दो आपने एक हंसाने के काम पे लगा दिया मुझे चैलेंज दो चैलेंज ऐसा देना जो मैं कर सकता हूं अरेंजमेंट कर लेंगे नहीं नहीं भाई जो ये बोले वो मंगवा देना चीजें साइड आप करोगे जगह आप हो टू चैलेंज मेकअप पे हम चलो आसान चैलेंज 8 सेकंड का रिकॉर्ड है इज लाइक मी बिफोर नॉर्मी इज ड्रिंकिंग मॉर्निंग ड्यू बीयर लड़के कैसे पीने का आपने 7 सेकंड में पीना है गिराना नहीं है 7 सेकंड एक मिनट एक मिनट एक मिनट जब गो बोलूंगा तब ठीक है अरे आप लोग सुन ही रहे हो यार क्या उसके डायलॉग उसमें गो बोलते हैं ना 7 सेकंड एंड गो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 पानी खत्म हो गया था मैंने निकालने में देर की है कंप्लीट हो गया था 7 सेकंड में इसका जो पानी है वो खत्म हो गया था 7 सेकंड में चलो सिलेक्शन हो गया देख कोई खुशी नहीं है कौन है भाई तू सिलेक्शन हो गई आपकी सिलेक्शन मुझे नहीं समझ आ रहा कि मुझे मेरी सिलेक्शन हो गई आपको खुद लगता है सिलेक्शन नहीं होनी चाहिए ना आपकी मुझे नहीं लग रहा कि मेरी सिलेक्शन होगी ऐसा इंसान है यार खुद ही लग रहा तेरी सिलेक्शन नहीं होनी चाहिए मैंने कहा सिलेक्शन मैं जिसकी सिलेक्शन बोल अगर मुझे नहीं तो कितना बोलता है यार तू मारवी को कैसे खुश रखेगा भाई सुन तो ले पहले मेरी बात तुम्हें खुद पता है तुम्हारी सिलेक्शन नहीं होनी चाहिए मैं चाह रहा हूँ कि मेरी सिलेक्शन हो अबे तो मैंने क्या बोला है अगर मुझे यकीन नहीं आ रहा कि मेरी सिलेक्शन हो गई है या नहीं हुई है अबे कौन है यार तू मेरी सिलेक्शन हो गई है हाँ मेरी सिलेक्शन हो गई है This is like, this is me when I win a norm. Yeah. Like, did I win it? अभी किसी ने जाए मेरे पे छोड़ा है। नहीं, मुझे यकीन नहीं आ रहा कि मेरी सिलेक्शन हो सकती है। यानी मैं बेवकूफ हूँ। नहीं, मैंने कब कहा? He's not denying it. He's like, मैंने तो ऐसा कुछ नहीं कहा। आप मान रहे हो आपके ऊपर है मैंने तो कहा कुछ नहीं। भाई, I love the host's comment. ये किसी ने भेजा है कि छोड़ा है मुझ पे। लेकिन एक क्विक फैक्ट मेरा दोस्त जिसको रिलीजियसली फॉलो करता था उसमें क्या बोलते हैं कॉलेज टाइम में उसने बताया था कि ये एक सीजन फाइनल तक पहुंच गया उसके बाद इनके पास बजट नहीं था तो फाइनल में रोक दिया इन लोगों ने यार फाइनल नहीं किया Are you serious? Yeah. ये मेरे को उसने बताया क्या था मेरे को उसका फाइनल मिला नहीं रैंडमली काट दिया बीच से सीजन क्योंकि बजट खत्म हो गया था क्या चुते आप
Cliffhanger. Reality show cliffhanger. No, no, but honestly, I mean, okay, let's, then I'll rephrase. I'm thinking this guy as a host or judge at Rudy's Pakistan. Brown jacket. Is superb. Also, he looks like Sundar Pichai. सवाल इसका थोड़ा अलग है, आप लोगों को ध्यान से सुनना पड़ेगा. एंड नीलाद्री, फॉर अ चेंज यू हैव टू यूज योर ब्रेन्स, प्लीज लिसन. ओके, द होस्ट्स नेम इज वकार जाका. करेक्ट. पाकिस्तानी, राइट? करेक्ट. आई एम गोइंग टू गिव यू फोर स्टेटमेंट्स अबाउट द होस्ट. Okay. इन चार स्टेटमेंट्स में से आपको बताना है कौन सा फॉल्स है. फर्स्ट स्टेटमेंट, अपार्ट फ्रॉम बीइंग अ टीवी होस्ट, वकार ज़ाका आल्सो रन्स अ क्रिप्टो माइनिंग फार्म. ओके. सेकंड स्टेटमेंट, ही वंस कंटेस्टेड इलेक्शंस इन पाकिस्तान वेयर ही गॉट 31 वोट्स. ओके. थर्ड स्टेटमेंट, ही हैज अ पॉलिटिकल पार्टी कॉल्ड तहरीक ए टेक्नोलॉजी. Okay. Fourth statement, Pak government once banned one of his television shows for being offensive. In char statements mein se kya galat hai, agar kuch galat hai to kitne galat hai. Which one is the right one? No, come on, one is the wrong one. Ek second. Which one is the wrong one? Main pooch raha hu. Wrong one ke pooch raha hai. Because sawal wahi hai. अरे भाई, तो सवाल अजीब ऐसे नहीं करते यार. I got it. एक सेकंड, विच वन इज रॉन्ग, इफ एट ऑल इट्स रॉन्ग, एंड हाउ मेनी आर रॉन्ग. मेरे हिसाब से एक गलत है, वो है 31 वोट्स वाला. 31 वोट्स वाला गलत है. अच्छा नीलाद जी, आप क्या बोलते हो? आई थिंक टू आर गलत. ओके, विच इज तरीके टेक्नोलॉजी. ओके, एंड सेकंड विच इज गलत इज क्रिप्टो माइनिंग फार्म. बोथ ऑफ यू गेट नो पॉइंट्स. द आंसर इज ऑल फोर आर करेक्ट. नन ऑफ दीज वर फॉल्स. तो एक बात बताओ, does he have a political party called तरीके technology? Yes. He ran for national general election. ऐसा नहीं कि कोई municipality वगैरह नहीं भागा. National general election. सिर्फ 31 वोट. 31 वोट्स मिले. All that. राखी सावंत कुछ सावंत मिल गया. राखी सावंत got 4 or something, right? Mirchi, that was the party name, right? Some Mirchi something. No, I'm not following. It came on the fucking news. All right. Five final day. Hi. अच्छा, start करने से पहले मैं another Rudy's audition. Compliment दे दूँ. Hi Prince, you are looking very handsome. Nikhil sir, you are awesome. Ranveer जैसे तो भाई, God fabulous. क्या बोला Nikhil? Rafta Rami तो वाके भालो वाशी. नहीं, मैं आपको कोई कॉम्प्लीमेंट नहीं दूंगा क्योंकि आप खुद ही एक कॉम्प्लीमेंट हो. रोडीज एक्सट्रीम की जर्नी पे जाएंगे तो आप किसको ज्यादा चेकआउट करेंगे, लड़कियों को कि लड़कों को? लड़कियों को थोड़ा थोड़ा करूंगा, पर डेफिनेटली लड़के तो मतलब बच नहीं पाएंगे मेरे आंखों में, मेरी अदाओं से. जो अदा दिखाओ ना, किस तरह की अदा है, जो कातिल अदा है. मैं आपके लिए एक शायरी सुनाऊं. प्यार क्या होता है ये पूछो ना हमसे. अच्छा, वाह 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 करना चाहिए. हाँ, जब होगा मौका मिले. बताने से थोड़ी मान जाओगे तो बताने को क्या फायदा, करके देखो जान जाओगे. Very nice. क्या है आपका टैलेंट, आप खुद बताइए. आई कैन प्रेडिक्ट द डिक साइज आफ्टर सीइंग अ मैन्स फेस ओनली. तो शादी करने का मौका मिला तो रफ्तार से. हाँ करूँगा, पर ही इज ऑलरेडी मैरिड. ठीक है, इट्स ओके, आई कैन एडजस्ट. प्लीज रफ्तार, इनका रफ्तार से बहुत सारे लड़कियों ने आपको प्रपोज किया, इतने सारे बार मेरे को मेरा कोई भाई प्रपोज कर रहा है भाई. अच्छा ठीक है, दिन में भैया बना लेना. आई विल व्हिच मींस रात को नो कमेंट्स, वो समझ ही गए होंगे. तो लास्ट एक ही चीज कहूंगा, ये रफ्तार मोर का मोर. लास्ट एक ही चीज कहूंगा, सवाल कहूंगा उससे पहले. ओके, व्हाट डू यू यार, व्हाट डू यू थिंक? ये बहुत प्रॉब्लमेटिक क्लिप है. पहली बात तो बहुत कैरिकेचरिश है यार ये बंदा. हां, मेक अब प्रॉब्लम हल में क्या है, इस बंदे को बोलूंगा तो लोग बोलेंगे कि पूरे कम्युनिटी के बोल रहा है, बट ही इज कैरिकेचरिश.
जो बॉलीवुड में जो रिप्रेजेंटेशन है true. जिसको बॉलीवुड अब पीछे छोड़ रहा है, ये आयुष्मान खुराना के मूवीज के साथ, he is exactly that. Correct. और I think और अगर ये कोई लड़का इस टाइप की बातें कर दे, इट इज नॉट एक्सेप्टेबल. नेहा धूपिया वुड बी द फर्स्ट वन टू स्टेप अप एंड स्लैप दैट गाय. ट्रू. और यहाँ पे एंकरेज हो रहा है. Actually, he's taken advantage of that particular community that they want to hail from, and is probably embarrassing that community, because you know we all are in the media and we know that people who have preferable sexual preference or whatever are really not like aapka dick size and baat kar denge, nobody fucking with some are. But the point is, you know, I was trying to think, बचपन से शायद इनको इतना सहना पड़ रहा है ना, फॉर सम इट बिकम्स अ डिफेंस मैकेनिज्म वेयर यू गो ओवरबोर्ड अबाउट एम्ब्रेसिंग योर आइडेंटिटी एंड बीइंग सो ओपन अबाउट योर सेक्सुअलिटी, बीइंग सो ओपन अबाउट योर प्रेफरेंसेस एंड बीइंग सो ओपन अबाउट योर नीड्स दैट यू गो टू द अदर एंड ऑफ द स्पेक्ट्रम. लाइक अ लॉट ऑफ कॉमेडियंस, कॉमेडी दे से स्टार्ट्स अ डार्क प्लेस, राइट? Because of the darkness, their defense mechanism becomes comedy. And they go, fuck, मैं सबको हंसाऊंगा, तो मैं अंदर से दुखी. This guy, actually, ये बात सही है, जिसको जकड़ के रखा जाता है, they develop that rebel attitude unknowingly. Right. For example, modern feminism, जिसकी मतलब इंटरनेट पे बेइज्जती होती है, is I think a product of that. Yeah, it's like they were too high. हमें इतना restrict करके रखा that we'll go one extra mile. No. कि वो कौन सा गाना है वो? आफ्री को भी हम objectification का नाम. No, but Rohan, I don't think, see, feminism is a great thing, all right? मैं बिल्कुल agree कर रहा हूँ. It is absolutely a great thing. I'm sure that Shine, Rohan and me are all in a way big feminists. हर एक कोई भी चीज का होता है, कोई भी movement का होता है, there are always people who go to the one extreme or the other. And also suppose, for example, suppose I am somebody who was haunted by ball jokes, right? Now, I told people, hey, I don't like ball jokes. I tell everybody, you can't make ball jokes to me. Now, somebody who remotely talks about hair in front of me, I can interpret that as a ball joke. Correct. You understand the point? Like, I got so scarred by those things, which I am not, by the way. I got so scarred by those things that anything is very touchy to me. So, feminism, this outburst of these things have also become like that. They got repressed and they were so... They figured out that the world growing up was so unequal to them compared to guys that they have become, like this guy, they have become like little, they've gone to the other extreme, but they've become too aggressive about certain things. Individual. Which I understand. Aap, jaise hum log bolte na ki, achha, ek ladki boli, ek ladka bolta to dekhte. Of course, but you have to understand from where the girl is coming from. She has heard them in a different context for such a long time, so I understand. Anyway, but wo theek hai aapki baat. यहाँ पे क्लियरली जो जिसको बात कर रहा है रफ्तार इज नॉट कंफर्टेबल, तो उसको इतनी अकल होनी चाहिए बंदे को, जब कंफर्टेबल ना हो तो ऐसे क्यों अनकंफर्टेबल कर रहे हो उनको. करेक्ट, आई एम नॉट सेइंग दिस गाइस इज करेक्ट, बट आई सेइंग आई अंडरस्टैंड द साइकी बिहाइंड, आई अंडरस्टैंड वेयर इज इट कमिंग फ्रॉम. जैसे फॉर एग्जांपल इंडिविजुअली अगर आप देखो रैपर्स या माइक टाइसन फॉर एग्जांपल बिलोंग टू अ पुअर बैकग्राउंड, जब उसके पास पैसा आया उसने नॉर्मल खर्च नहीं किया. आपने लड़के का साइकी समझा, बंदे का, I don't know how he likes to be impressed. इस पर्सन का साइकी समझा आपने, किस तरह बातें करता है, ओवरली सेक्सुअलाइजिंग एंड स्टफ. व्हाट इज द लास्ट थिंग ही सेड? अगर अच्छा आंसर नहीं भी है, थोड़ा क्रिएटिव कुछ बनाओ ताकि लास्ट में क्या बोलेगा. मैं एक चीज बताना चाहता हूँ, साइज ऑफ माय डिक बोल देता हूँ. मैं आपका डिक साइज बता देगा यार, व्हेन आई सी योर हाइट, दैट्स व्हाट ही सेड. दैट्स व्हाट ही सेड इज, हां, लास्ट में क्या बोला, गिव मी अ फाइनल फकिंग आंसर. ही सेड वन सेंटेंस, साइज ऑफ अ डिक इज 3 वर्ड्स. अच्छा ठीक है, आप सोचो यार, आपको एक और मौका देते हैं. रोहन, मैं रफ्तार से लेना चाहता हूँ. अच्छा निलाद्री, 6 इंचेस इनटू sentence bola niladri, 6 inches into what? Sounds like your fantasy. Sorry, looked at Raftar's face and predicted the size of his genitals. Did he say that? What the fuck did he say yaar, mere ko pata nahi. Kaise niladri, aap kya form mein ho aap niladri, to is tarah to ek bhi point nahi jeet paoge aap. Okay, play. Aate jaate ki bahut baar to front door istemal kiya, kabhi back door bhi karo.
बट यह दुपिया इतना जो हंस रही है भाई, ये तो है कि अगर बहुत किलस रही है मेरी, बहुत किलस रही है। अगर लड़की भी बोलती तो भी नेहा दुपिया शायद अनकंफर्टेबल होती है। नहीं एक किसी लड़की जब पॉपुलर हो था नॉट माय चॉइस वाला, तो एक लड़की वीडियो नहीं रखा, एक लड़की ने बोला, उसके बाद कंपाइलेशन घूम रहे थे, एक लड़की ने बोला मैं अपने पांच बॉयफ्रेंड को थप्पड़ मारा तो तालियां बजा रही थी वो वहां पे बैठ के। No, but the whole deal is like he tried his best to approach his lover, but it didn't happen. So he tried other means to get the lover. He's telling sir, ये रफ्तार को बोल रहा है कि front gate तो आपने बहुत बार use किया है, समझ गया front gate? क्या वो भी बताना पड़ेगा? What is front gate? Front gate यार Cali, Mao. Cats, pussy. Okay, all right. तो back gate क्या हुआ? क्या फकिंग प्रॉब्लम है? हम ये सब रिएक्ट करेंगे बैक डोर फ्रंट गेट? लीलाधी यू लाइक 3-year-old टुडे। आज तो मुझे नहीं लगता यू आर विनिंग टुडे। इफ यू आर इंडियन क्रिकेट टीम यू आर प्लेइंग अगेंस्ट सम लाइक जिम्बाब्वे मॉरिशियस, ही इज प्लेइंग अगेंस्ट मॉरिशियस। सब कोई कंट्री क्रिकेट नहीं खेलता, कैलासा नेदरलैंड्स क्रिकेट टीम। दैट्स व्हाट यू आर डूइंग। ऑलराइट, वी मूव ऑन टू द नेक्स्ट वन। गाइस यू आर विद सिंगिंग सोल्स, द सिंगिंग ट्रोल्स, सोल्स सोल। Sorry, the singing... Souls. Okay, tell me honestly, girls, what's the sort of dream here? Who do you want to be like in 7 or 8 years' time? Please subscribe. बस नहीं तब कोई नहीं करेगा, चलो स्पाइस गर्ल्स। Anybody could outsell them. Like your ambition. Okay. चीटिंग है यार, वो लिखे जा रहे हैं, देखो स्पाइस गर्ल्स भी लिख दिया आप सर। एक नया जी दिला दी 62189 लिखा है। आप वीडियो देख, एक सेकंड, आप वीडियो नहीं देखोगे यू विल मिस आउट। ओके थैंक्स। Not a lot of movement in this. Not a lot of stage presence. You don't remember me, but... I had a good response from the audience. It's getting pretty ugly. I can't decide what I dream. Girls, can I be honest with you? It's one of the worst groups I've ever heard in my life. You want to come up here and sing, Simon? Because I'd like to see you face that lot. Hello! Look, girls, here's the deal. You sing, I judge. That's the way it goes. You sing, and I'll judge you. All right, Judge Judy! Easy. Because trust me, I can just be as bad as you lot. You are grounded. Bite me. The other two just look a bit like, let's get out of here. Shut up. Stop making it worse. Girls, you sounded like three cats being dragged up the motorway. It was just awful. You know, and to compare yourself with the Spice Girls, it's just crazy. Yeah, but the Spice Girls couldn't sing anyway. She's got an attitude on her. You can be rude sometimes. I know it's what you say is true, but it can be rude. That's a good point. You can't, yes, you're right, you can't. You can't be rude. Well, actually, you put it much better than your friends, so I accept that. Yeah, you should be the spokesperson. You just swap places with Lippy. Lippy, I think, usko bolte na, who pays too much lip service, who talks too much, I think. No, that's a name. Lippy's a name. No.
Lippy Alexandra. Lippy, jitne naam hote hai, Google karo yaar Lippy. Lippy. लिपि इज ऑल्सो देवनागरी जो लिखते हैं ना लिपि भी बोलते हैं उसको आई नो जस्ट ऑल कंफ्यूज नीलाद्री विद टू मच इन्फॉर्मेशन ऑलरेडी थोड़ा जितना है वही प्रोसेस नहीं हो रहा उनसे सो लिपि आई थिंक सो दैट समबडी टॉक्स टू मच और जस्ट रन्स देम आउट टू मच दे कॉल देम और दे कॉल द पर्सन लिपि और बीइंग टू लिपि टुडे ऐसा भी बोलते हैं शायद इफ आई एम नॉट रॉन्ग ओके ऑलराइट नाउ ये भी नहीं हुआ आपसे तो मतलब क्या बोले They talked about Spice Girls a lot in this Correct. video. Correct. How many members did Spice Girls have a band as a band have? Got it. Oh! Finally, shit, yaar. Mere ek point rahe. I might be but short. Acha, kya hai? Aapne likha hai Rohan? Maine likha hai. Ha, bol do. All right. 4. Okay, Nilaji. 6. Including the fucking drama. I work for them. This is just not happening. Five Spice Girls. Five Spice Girls, including the drummer, is 6. मैंने वो गंदी वाली Spice Girls हटा के. Oh my goodness, यार. तुम लोग क्या यार? See, I definitely know lesser about English music than Nilaji. However, Spice Girls, when I checked on Wikipedia to be very honest, and they talked about Spice Girls were 5 member band, and they mentioned the names of different, yeah, Sugar Spice, Porsche, Victoria, everybody. But there were 6 member band that we even the 6th member came in the video. Which was not. We'll go with come on! This is just fuck this shit, man. This is like playing a match in. One second. Abhi main Niladri ka zero rakhta hu. Agar video ke baad main Niladri improve kar diya, so we'll put 1. 7th. All right. This isse pehle video wo banda audition dene aaya. Ye bolta hai, jaldi bata de. Kya kar sakte hai next wale aane se pehle? Banda bolta hai, aap jo bhi bolo. Bolta hai kapde utar. So he takes off his t-shirt वगैरह. I think. ठीक है. तो आप उसको बोल रहा है आफ्टर ही टेक्स इट ऑफ ही सेज पहले से शुरू कर तेरे ख्याल में अगर मैं तुझे वहां जाके बोलूंगा कुएं में कूद जा कूद जाएगा कूदेगा या नहीं नहीं कूदेगा ना हिम्मत में और बगैरती में फर्क होता है जैन नहीं था बोल नहीं सकता मैं ये नहीं करूंगा बोलता तो सर आप तो भाई बोलता तो पता चलता ना कि तेरे में जहन है ये क्यों करवाई जाती है ऐसी हरकतें हमें मजा आता है करवाने में इसलिए करवाते ताकि पता चल जाए कि तेरे में हिम्मत है अकल के साथ या बिला वजह साइको है आ गया और आ गया फिर से कर अब तो ये तो पैलेट चेक हो गया तेरा दिमाग नहीं चलता तू शो में आने के लिए बिला वजह पागल है अब तुझे चैलेंज दे रहा हूं आराम से समझ एहसान एहसान इसके पीछे इतनी जोर से तुझे हाथ मार दे जब मैं वो बोलूंगा कि इसकी आवाज निकलनी चाहिए आपका क्या डेयर हुआ आवाज नहीं निकाल सही है डियर ना अब तो ये इस तरह तो सही है मैं चाहता हूँ इस दफा हर एक को खुश करके भेजू जब आप तैयार हो यू विल गेट व्हैक्ड ऑन योर बैक बट चाहता हूँ सबको खुश करके भेजू भाई पीठ पे थप्पड़े बढ़वाऊंगा चाहता हूँ इंटेंशन है कि खुश कर दो लव टू गेट कॉल द होस्ट टू द टू अ पार्टी जाकर जाकर बहुत सही यार कुछ भी चेंज नहीं होना चाहिए आपने ऐसे खड़े हो जैसे कुछ हुआ ही नहीं है देखते हैं कितनी हिम्मत है पीछे आगे खड़ा एक और मार हिलना नहीं है खड़ा हो हिलना नहीं है आखिरी मौका दे रहा हूं अगर मिला तो रिजेक्ट हो जाएगा ब्रॉक लेसनर ये तेरा आखिरी चांस है मार यूज योर ब्रेन्स वहां देखता रहे फिर तू यहां मुड़ा फिर मारो रिजेक्ट होके जा फिर समझ नहीं रहा वहां देखने एक मिनट रुक तुझे लग रहा है तेरे साथ ज्यादती हो रही है चला जा आपने ये नहीं बोला था कि कैमरे में भाई यहां देखना है नहीं हिलना इधर उधर नहीं भागना उधर मुंह कर करना है अपनी मर्जी से कर रहा है मार भाई उसने अपने मार देख तू मुड़ा मार यार रकार भाई यार उसका ना रिस्पेक्ट निकल गई मकार भाई यार क्या कर रहे हो यार तो
तुझे ये बात किस तरह से समझाऊं माउंटेन ड्यू ही मेड दैट गाय he's a legend man superb best audition तू पहले बोला था क्या हिम्मत वाली काम कर सकता है बता दे वो बोला आप जो बोलो उसके बाद actually audition becomes even funnier I cut out the second part of the video because उसके बाद एक बंदा आता है बोलता है मैं हर एक लड़की को पढ़ा सकता हूँ मैं तो ऐसे लड़की पढ़ाता हूँ उसकी जो लेता ही है उसको बोलता है ये खड़ा है बाद में बंदा ऐसे खड़ा रहता है बोलते हैं उसको पटा इसको खड़ा ही रखते हैं हाँ उसको खड़ा रखते हैं उसके बाद कब तक उन लोगों का ऑडिशन हो रहा है खड़ा हुआ है खड़ा हुआ बंदा ओह माय गॉडनेस आई We've seen a couple of funny auditions when it comes to stuff like this, roadies from our ex-colleagues, but this has been the funniest. वगार भाई क्या यार सही वो बिल्कुल ही डेस्परेट एक और बात वो एकदम डेस्परेट था उसका लास्ट में बोल रहा है मुड़ू क्या ऐसा फिर से आ जा I love it. बेचारा घर से आया था कि मैं हीरो बनूंगा इसके बाद अगर बंदा रिजेक्ट होके गया होगा फक क्या इज्जत रह जाएगी इसका अपने कॉलेज वगैरह में कि बाकी बीट द शिट आउट ऑफ हिम नंगे बदन कपड़े खा रहा है नेशनल टेलीविजन पे नंगे बदन बीट पे थप्पड़े थप्पड़े खाया है बंदा यार बकरा किश्तों की there was a series बकरा किश्तों की 80s में शायद अगर आप it's wrong. No, अगर आप पाकिस्तान से हो तो just correct me on that and we also vote in loans you were talking about something like किश्तों मतलब loans नहीं आप अगर पाकिस्तान से हो तो जनाब बता दो यार what is जनाब है ना जैसे कि बताना जनाब बोलते अपना पंसा आ जाएगा क्या जनाब बोला क्या जो इंडिया वॉर मूवी नहीं बनती उसने पाकिस्तान को दिखा दिया ना वहां से उन्होंने सीखा ऑलराइट द क्वेश्चन फॉर यू फाइनल चांस फॉर यू टू गेट सम पॉइंट्स ऑन बोर्ड इज हाउ मेनी स्लैप्स डिड द गाय गेट ओ नहीं गॉट इट गो सॉरी या आपका मुड़ा हुआ है कि नहीं पेपर हाँ मुड़ा है सारे Got it. Think you go down fighting. जिसका पास होगा वो जीतेगा हाँ जिसका पास होगा एक्चुअली काम से 12 अच्छा यू 7 both of them are wrong 6 मिला है 12 plus 1 which was off the camera which was one second there was one which was taken off the camera I've seen this in yes, originality It was catered for me this episode and if you're watching and please subscribe tell us on the comment section was it catered for me to lose that is That's every all. Normie's episode because of your skill not us every normie's episode is destined for you to fail not because of our partiality that because of your skill main video pe observant sawal karta mujhe pata hai ki rohan ne zyada tar video dekh rakhe to maine koshish ki observant sawal kam rakhu maine views aap bole aapko acha nahi wo bhi hata diye maine do sawal puche the about you are very knowledgeable about english music
दो पॉइंट तो आपको ऐसे मिलने चाहिए थे, एक स्पाइस गर्ल्स, स्पाइस गर्ल्स तो यू डिडंट गिव इट टू मी बिकॉज़ यू आर रॉन्ग, दैट्स व्हाई, दैट्स हाउ इट वर्क्स, ऐसे नहीं कि आपको मिल जाएगा, सही भी बोलना पड़ेगा, स्पाइस गर्ल्स यू विल गिव इट टू मी ऑफ कोर्स, नो आई डिड नॉट बिकॉज़ यू आर रॉन्ग. डेमी लोवाटो के आपने ब्रिटनी स्पीयर्स बोला. Britney Spears was part of that judge panel. Yes, but the answer was Demi. How many times did I ask? Did you? They have put the question to you. Listen. Ambiguous questions get ambiguous answers. Simple as that. This has been such a controversial nominee. No, it is the most controversial. Now I realize. In order to make me lose. Three times I repeated. Listen to me carefully. Us stare wala. Saad bol diya. तीन बोल दिया यार. हाँ, सेकंड सेकंड फ्लोर कहाँ है? Because he was telling me it's a 4 feet basement. So then accordingly I have to figure out, right? It makes this statement also makes no sense here. Zero sense. It's like a dead body. I want no sense. Because of the performance, ये एक एक करके pass on करोगे आप लोगों को. Nippert from Taste of Coorg, some fantastic stuff. His presentation तो ठीक से दो. आपने आज performance तो बहुत गंदा. If you want and if you want any of these lovely products, all you've got to go is log on to www.tasteofcoorg.com and you can win, you can buy such beautiful stuff. So yes, go and get this. Taste of Coorg. Each product carries one strand of Niladri's beard. It's just... What's the cringiest? No. The best, the funniest. No. Achha, chalo, the funniest, that Wakar Zakar, two of the videos. What is his name? Arre, tu top batao. Top is the guy. Main select ho gaya hu, main select ho gaya hu, ya thappad khane wala. Thappad khane wala, second Mountain Dew. And third was Amitabh Bachchan imitation. Mere liye seventh to first hai, ekdam top pe hai. Mere ko bhi seventh. Wo jo usne ek baar bola na, bhai kya yaar, wo mere liye mujhe jo first mura tha, ye bande the first time mein mura rakhe. क्यों बोला? एक और मार. मैंने बोला बोले को मारो. पहले तीन तो बैक टू बैक वो डबा डब डबा. और रोहन एंड शायद the guy who was slapping him had a name called एहसान. एहसान. सुपर सुपर. आपने ये नोटिस किया? वीडियो में एक कुछ भी बोला दो फ्लोर में तीन स्टेप्स होते हैं. With that, we come to an end of this episode. Next episode might be something that you guys would really like. Unko itna hi clue chahiye tha zindagi. Which is we'll react to garbage. Yeah, it could be anything. It could be anything. But you guys are definitely going to love the next one. And by the way, 14th of October. Are yaar. Nahi. Okay, fine. Wo chhod do. Anything I say gets edited, like what the fuck? Alright, super. We'll see you next time. Thank you so much for joining us on this episode. Please make sure that you subscribe because wo chahiye, mere subscribers chahiye. And well, our social media profiles are there in the description. Chalo, bye. Bye. Have a good one. Acha, utho man. I need to. I'm just gonna sit. I'll just take a story and I'll put it up so at least something. Show us the everything. Mommy's back again, brother. Oh my goodness. Shine hosting. Guess who won? Enthusiasm है, इतना enthusiasm बोला है, unbelievable. आदतां खराब सानू ना ला लियो, बनाई असी आपे पहचान, परेशान तो आए असी बड़ी अके जाना साडा अरशां ते